सूखी और बलगम वाली खांसी दोनों ही कोविड-19 के अहम लक्षण हैं। अगर आप संक्रमण से ठीक हो रहे हैं तो खांसी को ठीक करने के लिए उचित देखभाल बेहद जरूरी है, क्योंकि ऐसा नहीं करने पर हो सकता है कि आपको लंबे समय तक ये परेशानी झेलनी पड़ जाए। इसे ठीक करने के लिए WHO और अमेरिका के सेंटर्स फॉर डिजीज कंट्रोल एंड प्रिवेंशन ने कुछ उपाय सुझाए हैं। आइए जानते हैं। बहुत सारा पानी पीकर खुद को हाइड्रेटेड रखें। गुनगुना पानी पीना अधिक फायदेमंद साबित हो सकता है। दिन भर शोरबा, सूप, हर्बल चाय और काढ़ा पिए। पानी को निगलने में आसानी हो, इसके लिए पानी की छोटी छोटी घूंट लें। खांसी से जल्द राहत पाने के लिए स्टीम लीजिए। एक कटोरे में गर्म पानी लेकर उसके ऊपर अपना सिर लाकर गर्मागर्म भाप को सांस की तरह अंदर ले। आप चाहें तो स्टीम इनहेलेशन मशीन का भी यूज कर सकते हैं। अगर आप गीली खांसी से परेशान हैं तो फेफड़ों में जमे बलगम को हल्का करने के लिए दिन में कम से कम 3 बार भाप ले। पीठ के बल लेटने की बजाय दाई या बाई ओर करवट करके लेटें। इससे बलगम को जल्द बाहर निकलने में मदद मिल सकती है। नींबू और शहद डालकर गर्म पानी पिए। गले को आराम देने के लिए आप काढ़ा भी पी सकते हैं। अगर आपको खांसी आ रही है और आपके पास पीने के लिए गुनगुना पानी या काढ़ा नहीं है, तो बार बार सलाइवा निगलने की कोशिश करें।